आपका इलाज हम कर रहे हैं 22 तारीख फरवरी से। और आपको प्रॉब्लम सांस में था, सांस फूलना, कफ, घरघराहट था आवाज़ में काफ़ी, गैस का प्रॉब्लम था। आप जब मेरा मेडिसिन ले रही हैं तो उसके बाद आपका तीसरा मंथ में 9/3 को फिर दवा ले गई थी, अब फिर 5/5 को आप आई हैं। क्या क्या फ़ायदा है आपको बताइएगा। और सबसे ठीक हुआ आपका दर्द उर्द लगे सब ठीक हुआ, खांसी उसी दम पूरी समस्या ठीक हुआ। हाँ, बहुत हमारा खखारो गिरे नाक से बहुत, और लू जे ना जे जामल है वो लेखन कुटिया लेखन काट काट के गिरल, तब जाके अब ठीक हुआ खूब बढ़िया। ये सब दर्द उर्द कुछ नहीं। सब सही हो? हाँ, सासु सब सही हुआ।